दोस्तों, एक ऐसी मशीन की जिसमें पैसे डालने से डबल हो जाते हैं और तभी ये दोनों लड़के अपने पैसे मशीन में डालते हैं और दोनों के पैसे डबल हो जाते हैं और दोनों लड़के खुश होकर घर जाने लगते हैं। लेकिन तभी एक आदमी उनकी बातों को सुन लेता है और थोड़ी देर में वो मशीन के पास चला जाता है और अपने पैसे को मशीन में डालता है और उसके पैसे भी डबल हो जाते हैं। तभी ये आदमी अपने घर से सारे पैसे ले आता है और सब पैसे धीरे धीरे इस मशीन में डालने लगता है। उसके बाद इसके साथ क्या हुआ होगा जानने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि इसके बाद आपको 2000 का नोट मिलने वाला है। जल्दी कर दो। तभी अचानक इस मशीन में से एक चोर निकल कर भाग जाता है।